नहीं लगा के ना तो भी चलेगा, कवर नहीं लगा के तो भी चलेगा क्या चीज़? मेरा मोबाइल। लेकिन वहाँ अगर जो कवर नहीं लगाएंगे कहाँ? वो दुकान पे मेरा वाट लग जाएगा। क्या है? इतना गैस ऑयली रहता है एकदम पिघला के मारना पड़ता है इसमें ना। हाँ वेल्डिंग पे जूम कर, वेल्डिंग पे कैसा वेल्डिंग मारा है। इसमें देखना टाकी रिपेयरिंग, टाकी मॉडिफाई। एक फोटो भी खींच लेना। नहीं लॉन्ग शॉर्ट ही वाला छोड़ेंगे, लॉन्ग में कुछ आता ही नहीं, व्यूज ही नहीं है। फर्स्ट काम का वीडियो बनाओ, ठीक बोले कि नहीं सही? दुकान में जब भी फर्स्ट काम आएगा वीडियो बना ही लेने का। रुकाऊँ? सीधा कर दो।